फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माई चैनल। यू गाइज आर वॉचिंग फूड वेंचर फोक्स। तो अभी मैं गोवा में हूँ और यहाँ पे पीछे जो आप बोर्ड देख रहे हो ये है सैनीज गोवा ट्रैवल्स। तो यहाँ पे टूर बुकिंग वगैरह करते हैं, तो बस, ट्रेन या तो फिर अगर आप फ्लाइट से ट्रैवल करते हो और कोई भी टूर बुकिंग करवानी हो आपको, तो यहाँ से आप कर सकते हो। तो मैं पहले अंदर जाके फाइंड आउट करती हूँ, सारा डिटेल्स ले लेती हूँ ताकि आपके लिए स्पेशली वीडियो इन्फॉर्मेटिव बना सकूँ। तो चलिए अंदर चल के देखते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हो, वहाँ पर है कासा दे गोवा होटल जहाँ पर हम रुके हुए हैं, और वहाँ से जस्ट 2 मिनट के वॉकिंग डिस्टेंस पे यहाँ पे है सैनीज गोवा ट्रैवल्स। ओके, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे, नॉर्थ गोवा टूर, साउथ गोवा टूर, पार्टी, बोट ट्रिप, वाटर स्पोर्ट्स, स्कूबा डाइविंग, ये सब कुछ यहाँ पे अवेलेबल है। आपको जो भी बुकिंग करवाना है यहाँ से आप बुकिंग करवा सकते हो। तो अभी अंदर चलते हैं, रोड क्रॉस करते हैं और अंदर चलते हैं, देखते हैं इनके पास कौन से पैकेजेस अवेलेबल है, क्या प्राइजेस है वगैरह। हेलो, आई वांटेड टू इंक्वायर अबाउट दीज बुकिंग्स, सो एनीवन वांट्स टू मेक अप, यू नो, नॉर्थ गोवा, साउथ गोवा टूर, व्हाट आर द प्राइजेस एंड हाउ डू यू बुक इट? इज इट थ्रू ऑनलाइन और sorry offline or? It's offline, yeah. So they need to call on the numbers. Do you have a card, business yeah. card? Okay, this is Sani's Goa Travels. Can you give some more info? So this is the number where you can call, guys. You can make a note of this number. They do have an email address. Can you give some information about the North Goa, South Goa tour? Sightseeing, in the scene, if it's South Goa, next one is North Goa. It's a full day trip. Okay, so if someone wants to opt for a North Goa, the duration is 6 to 8 hours. Yeah. And all these... From morning 9 o'clock till evening 4 o'clock North Goa. And morning 9 to evening 8 o'clock till South Goa. Okay, so all these locations will be covered? Yeah. Okay, and what are... Morning to evening. This is in South Goa, there is first dolphin lake in there. Okay. Miramar Beach. Then Old Goa Church, the museum, these two temples are there, Mangeshi, Balaji. Okay. Donapal Jetty, St. Augustine Tower, these two both are shooting points, and evening sunset cruise. Sunset cruise. Yeah. Okay, so can you tell me about the package price as well? Package price is 400 rupees per person. Per person. So either it's North Goa or South Goa, the price is 400. Per person, and if someone wants to, you know, book a trip for the places that they want to visit on their own. So maybe they don't want to visit all these places, like you've mentioned, Lighthouse, Baga Beach. Maybe but they just want to pick some of them. Okay, this is all package. Yeah, okay. If suppose not going, so even they have to wait in bus. Okay, but if they want to organize something which is like a private, do you give like a car which is a private car along with a driver? Okay, they'll have to go for private. So can you tell me the prices of private cars as well? Private cars for sightseeing, they charge 3,000. 3,000 for North or South Goa? South Goa, 3,000 to 5,500 North Goa. 2,500 for North Goa, per day. Per day. You get a car, and what kind of cars are available? Like what brands? The price of four-seater, like Swift Desire. Okay, Swift Desire, yeah, and four-seater. Seven-seater is not available. So the prices would vary. Yeah. So, okay. 500 extra. 500 extra. So once again, please, North Goa, how much did you say? 2,500. By taxi. By taxi. And the driver will be your, from your end. And what about the petrol and petrol driver. Charges and they parking charges? Only 2,500. Yeah, everything will be covered. Everything will be covered along with the petrol, the driver. Everything will be covered. Okay, and South Goa also is the same, but 500 extra, you said, right? And what about the bike, two-wheeler? Can no, you we don't have bike. Okay, there's no two-wheeler, it's just four-wheeler. Just the tour activities. And can you tell me how do you book it? Like you said, there's nothing online, you can't book it online, it's offline. So online. They just need to call on this number and book it. And what all documents are required? वो भी बता दीजिए कि क्या documents लगेंगे अगर booking के time पे. Passport,
डॉक्यूमेंट्स नहीं है, डिटेल्स कुछ चाहिए रहते हैं आपको बुक करने के टाइम? अच्छा, और आप पैसे कैसे चार्ज करते हैं उनको? किसी ने अगर नॉर्थ गोवा का ट्रिप बुक किया है तो एडवांस पेमेंट लेते हो या 30-40% एडवांस पेमेंट लेते हो? ओके, सेम साउथ गोवा इज ऑल्सो द सेम थिंग, 30-40% एंड दे कांट पे लेटर, यू हैव टू पे लाइक 30-40% इन एडवांस एंड देन ओके. और किसी को अगर लास्ट मिनट कैंसिल करना पड़े किसी भी कारण के वजह से तो रिफंडेबल है वो अमाउंट? 50% विल बी रिफंडेबल, रेस्ट एवरीथिंग विल बी चार्ज्ड. सेम डे कैंसिल नहीं करते, कितना दिन पहले कैंसिल कर सकते हैं बाई चांस कुछ अगर यू नो ऐसा? एक दिन पहले सिर्फ कैंसिल कर सकते हैं और उसमें 50% ही रिफंडेबल है. ओके, अंडरस्टूड. दूध सागर वाटरफॉल ये कहाँ पे है? ये बंद है क्या? यहाँ पर भी है क्या पैकेज के? ये इसमें कवर नहीं है? नहीं, ये सेपरेट है. ओके, तो ये सारे कभी अवेल कर सकते हैं? स्नो पार्क और बंजी जंपिंग? व्हाट अबाउट दिस ग्रैंड आइलैंड ट्रिप? बाकी नॉर्थ गोवा साउथ गोवा का जो ये जो बताए पैकेजेस ये तो कभी भी फॉर एवरी सीजन, सिर्फ ये लिमिटेड सीजन्स में है. और स्कूबा डाइविंग? क्या स्कूबा डाइविंग? स्कूबा डाइविंग वो सीजन में अक्टूबर से. अच्छा, एंड वाटरफॉल भी अक्टूबर से है. ये पार्टी को डिनर को भी सकता है. ओके, और मुझे ये भी बताइए कि प्राइजेस भी वेरी करते हैं क्या सीजन वाइज? मतलब ऑफ सीजन है या ऑन सीजन? मतलब दिसंबर नवंबर में तो प्राइसेस हाई रहेंगे. इसका नहीं, साइट सीइंग का सेम है. साइट सीइंग का सेम रहेगा, इसका सेम रहेगा, इसका होता है. अच्छा, इसके मतलब सबसे पीक टाइम कम कभी रहता है? हाई भी बोलेगा तो लास्ट उतना ही ऑलमोस्ट 1500 तक तो पड़ जाएगा डिनर के. हां नहीं, मतलब एक्सपेंसिव कभी होता है? वही वैसा एक्सपेंसिव नहीं, नॉर्मली जो रेट है वही. अच्छा, वही रेट. नहीं, मैं पूछूं कि मतलब नवंबर दिसंबर में थोड़ा टूरिस्ट ज़्यादा रहता है ना, तो वही रेट्स रहते हैं, चेंजेस नहीं होते. ओके, और ये यहाँ पे दिया है पिकअप फ्रॉम होटल, ये सब उसी में ही कवर हो जाता है? पैकेज रहता है, कंप्लीट पैकेज, होटल पिकअप एंड. ओके, और पेमेंट का भी ज़रा बता दीजिए, कैसे पेमेंट आप लोग एक्सेप्ट करते हो? पेमेंट कैश या ऑनलाइन? जी पे. यहाँ पे, यहाँ पे है पेटीएम, स्कैन करके भी पे कर सकते हैं या तो फिर जी पे, जो भी है ऑनलाइन आप कैश और जी पे. ओके, तो ये कर्नाटका बैंक लिखा हुआ है यहाँ पे, तो बैंक का क्यूआर कोड है ये, यहाँ से बैंक का है ना, बैंक का कोड है, तो यहाँ से भी आप पेमेंट कर सकते हैं. फाइन. Anything else you want to say which I have not asked? Anything that you want to cover? मैं जो भी जितना भी information पूछ सकती हूँ मैंने पूछ लिया है, तो हमारा यही है. ट्रेन टिकट बंद है. ओके, फ्लाइट्स टिकट वगैरह आप लोग? ओके, ओनली लोकल साइड से. अंडरस्टूड. ये मांडवी, सॉरी, ये मांडवी रिवर में, तो मॉनसून में यहाँ पे कम्प्लीटली बंद रहता है एक्टिविटीज. बीच पे कौन सा भी एक्टिविटीज नहीं. ओके, तो अगर आप मॉनसून में आते हो तो यहाँ पे कोई एक्टिविटीज नहीं रहेंगे, लेकिन मांडवी रिवर में ये एक्टिविटीज आप कर सकते हो. रिवर में डिनर क्रूज वगैरह ये सारे पैकेजेस हैं. ये भी मॉनसून का है क्योंकि वाटरफॉल दूध सागर बंद है, तो ये आंबोली वाटरफॉल रहता है मॉनसून में. ओके, तो आप वीडियो को पॉज करके ये सब इंफॉर्मेशन देख सकते हो. तो ये सारे सेम है शायद. ओके, और यहाँ के टाइमिंग्स क्या है जरा बता देंगे किसी को अगर यहाँ पे आके बुक करना हो तो? मॉर्निंग 7 o'clock ओपन है. 7 o'clock, और इवनिंग कितना? नाइट 11 o'clock पर. सभी दिन? सभी दिन ओपन रहते हैं ना. ओके, और इनवॉइस वगैरह आप लोग देते हो बुकिंग करने के बाद? पेमेंट हो गया तो
टिकट मिलता है, लेकिन उसका कोई कॉपी अगर चाहिए जो पेमेंट किया है उसका, इनवॉइस देते हो? इनवॉइस कॉपी? इनवॉइस कॉपी कुछ नहीं मिलेगा अगर किसी ने प्री पेमेंट किया है, जैसे आपने बोला ना कि 50% भी अगर 30-40% टिकट पे लिखा हुआ रहता है पूरा सारा डिटेल्स। अच्छा, मतलब पैकेज का पूरा डिटेल्स और पेमेंट जितना किया है उतना टिकट पे रहेगा, एडवांस कितना पे किया है, बैलेंस कितना है, वो सब टिकट पे आएगा। ओके, अंडरस्टूड। ओके, थैंक यू। सो फ्रेंड्स, जितना हो सके उतना इन्फॉर्मेशन मैंने इस वीडियो के दौरान कवर करने की कोशिश की है। अगर इसके अलावा आपके कोई भी सवाल हो तो आप मुझे कॉमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, और वीडियो को ज़रूर देखें, पूरा कंप्लीट वीडियो देखें। मैंने इंश्योर किया है कि मैं पूरा इन्फॉर्मेटिव वीडियो बना सकूं। जैसे कि मैंने कहा, आपको कोई भी क्वेश्चंस हो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकती हो। और वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच। प्लीज़ कंटिन्यू वॉचिंग दिस वीडियो, बिकॉज दिस गोवा ट्रैवल आई एम गोना मेक इट वेरी इन्फॉर्मेटिव, ताकि सबको हेल्प हो सके जो भी यहाँ पे ट्रैवल कर रहे हैं, उनको जितना इन्फॉर्मेशन मिलना है वो सारा मैं कवर कर रही हूँ मेरे पूरे गोवा ट्रिप के दौरान। तो अगर आपको ये वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो बाकी के भी वीडियो जरूर देखो। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग एंड थैंक यू सो मच फॉर गिविंग दैट यूजफुल इन्फॉर्मेशन।